कितना बड़ा राक्षस है। ओए बेवकूफ बच्चे, तेरी इतनी हिम्मत, तूने मुझे राक्षस बोला। ये ले बच्चे, जल्दी बता तुझे मैं राक्षस लगता हूँ या भूत? इसमें लगना क्या है, तुम राक्षस हो। अबे साले तू भी ले। बच्चे तू भी बता जल्दी, तुझे मैं कौन लगता हूँ? मुझे तुम राक्षस नहीं भूत जैसे लग रहे हो। हाँ लड़के, तुमने बिल्कुल सही बोला, मैं भूत हूँ। ओए राक्षस, तूने इन बच्चों को क्यों पकड़ा है? बेवकूफ पुलिस लड़की, मैं राक्षस नहीं भूत हूँ, तू भी ले। अबे साले, इन सबको छोड़ता है कि गोली मारूं? ओए ढक्कन में इन सबको नहीं छोड़ूंगा। दोस्तों, राक्षस के साथ सही किया तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब